नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने फ़ोन की जो साउंड है उसको किस तरह बढ़ा सकते हैं, चाहे वो स्पीकर की साउंड हो या फिर कॉल हियरिंग की स्पीकर की साउंड हो। ठीक है, दोनों स्पीकर की साउंड को आप बढ़ा सकते हैं। तो उसको कैसे बढ़ाना है, वीडियो को पूरा अपने ध्यान से देखना है। ठीक है, चलिए चलते हैं सबसे पहले सेटिंग में। सेटिंग पे जाने के बाद आपने क्या करना है, नीचे सबसे पहले डेवलपर ऑप्शन को ढूंढना है। अगर वो नहीं है तो अबाउट फ़ोन में जाना है, वहाँ पे आपको नीचे सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे जाना है। ठीक है, जहाँ पे आपने बिल्ड नंबर पे 7 बार टैप करना है, 1 2 3 4 5 6 7। ठीक है, उसका आपका जो नीचे यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन जो है वो आ जाएगा। ठीक है, अगर जिनका नहीं आता है वो एडिशनल सेटिंग में इसको ढूंढ सकते हैं। ये दो जगह आता है, या तो नीचे आ जाता है या तो एडिशनल सेटिंग पे आता है। ठीक है, इस पे जाने पे इसको मतलब डेवलप करने के बाद आपने यहाँ पे क्लिक किया। ठीक है, क्लिक करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन फाइंड आउट करना है। ठीक है, काफ़ी नीचे वो ऑप्शन दिखाई देगा। तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। ठीक है, इसको आपने यहाँ से ऑन कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे यह साफ साफ बता रहा है कि डिसेबल द ब्लूटूथ एब्सोल्यूट वॉल्यूम फीचर इन केस ऑफ वॉल्यूम इशू विद रिमोट डिवाइस सच एज एक्सेप्टेबली लाउड वॉल्यूम और लैक ऑफ कंट्रोल। लैक ऑफ कंट्रोल मतलब जो कंट्रोल है, अगर वहाँ अगर उसको कमी है तो इसको इन्हेंस करेगा। ठीक है, इससे जो अगर आपकी जो साउंड होगी वो बढ़ जाएगी। ठीक है, ये थी पहली सेटिंग। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है वो आपको देखने को मिलेगी दोस्तों, नीचे इसको स्क्रॉल डाउन करना है साउंड एंड वाइब्रेशन पे। ठीक है, यहाँ पे आपने क्लिक कर दिया, उसके बाद इसको नीचे स्क्रॉल डाउन किया, यहाँ पे आपने साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट पे क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो ये जो डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन है ना, आपने इसको यहाँ से ऑन करना है। ठीक है, अगर जिनका ऑन नहीं हो रहा है वो उन्होंने पहले ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेना है, क्योंकि कई बार जिन फ़ोन में दो स्पीकर नहीं रहते हैं ना, जैसे सेम स्पीकर ये है और सेम स्पीकर एक यहाँ होगा या कहीं और होगा, दो स्पीकर होंगे। ठीक है, तभी वो इफेक्ट देगा। अदरवाइज जब आप उसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करोगे तभी वो इफेक्ट देगा। ठीक है, तो अपने डॉल्बी एटमॉस को यहाँ से ऑन कर देना है। इससे क्या होता है ना कि जो आपके फ़ोन की साउंड है, अगर लेफ्ट की साउंड है तो लेफ्ट स्पीकर से आएगी और राइट की साउंड तो राइट स्पीकर से आएगी। ठीक है, तो जैसे ये गेमिंग जैसे ही बता रहा है कि डोल्बी एटमॉस फॉर गेमिंग, अगर इसको आपने ऑन कर दिया ना तो वो गेमिंग का एक्सपीरियंस वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, खासकर जब आप पबजी खेलते टाइम आपने ध्यान दिया होगा कि आपका एनिमी किस तरफ से आ रहा है, राइट साइड से आ रहा है या फिर लेफ्ट साइड से आ रहा है, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा इसमें मदद करता है। ठीक है, ये थी दूसरी सेटिंग। बढ़ते हैं तीसरी सेटिंग और। ठीक है, जो इक्वलाइजर का ऑप्शन है दोस्तों, आपने नॉर्मल पे नहीं रखना है। ठीक है, आपने इसको कस्टम करना है और जितने भी बार्स हैं इनको सबको ऊपर कर देना है। ठीक है, मतलब इनको हाई फ्रिक्वेंसी पे सेट कर देना है। ठीक है, तो मतलब जो भी आपकी ये बार है ना वो सभी ऊपर रहेंगी, तो जो फ्रिक्वेंसी होगी फ़ोन की स्पीकर की वो बिल्कुल हाई रेट पे रन करेगी। ठीक है, उससे भी आपकी हेयरिंग कैपेसिटी और वॉल्यूम कैपेसिटी जो है बढ़ जाएगी। ठीक है, ये थी तीसरी सेटिंग। अब चलते हैं मेन और लास्ट सेटिंग में। ठीक है, जो नीचे आपको देखने को मिल रहा है डेप्थ साउंड में, आपने क्या करना है, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आपको ये ऑप्शन दिखाई देते हैं। ठीक है, हमेशा ये ऑफ पे रहता है। ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है कि अंडर 30 ईयर ओल्ड, 30 to 60 ईयर ओल्ड और ओवर 60 ईयर ओल्ड। ठीक है, तो दोस्तों ये जो मेन सेटिंग है ना, ये है इस वाले स्पीकर की। ठीक है, जब आप कॉल को हेयर करते हो ना तो उस स्पीकर की ये कॉल है। ठीक है, मतलब सॉरी सेटिंग है। तो ये जो सेटिंग है ये क्या काम करती है मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा। ठीक है, सबसे पहले ये डिफ़ॉल्ट ऑफ पे ही रहती है। ठीक है, तो ये नीचे बता रहा है कि इसमें दिया है कि 30 साल, 30 से 60 और 60 साल तक मतलब इसमें दिया है ऑप्शन। ठीक है, तो इसका मेन ये मकसद होता है कि अगर आपकी हेयरिंग कैपेसिटी कम है, जैसे मान लो कि एक बुज़ुर्ग इंसान जो होता है ना, वो उसकी जो सुनने की क्षमता होती है वो काफ़ी कम होती है। एक नॉर्मल इंसान 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक सुन सकता है, लेकिन जैसे जैसे बंदे की उम्र बढ़ती जाती है तो उसके सुनने की जो साउंड होती है, मतलब कैपेसिटी होती है, वो भी कम हो जाती है। उसके लिए यहाँ एक सैमसंग ने एक ऑप्शन डेवलप किया है, मतलब कि अगर आप 30 साल से नीचे हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, 30 और 60 से है तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। अगर आप 60 साल से ऊपर हैं, मतलब आप काफ़ी बुजुर्ग हैं, तो अगर आपके कानों की जो सुनने की क्षमता वो कम हो गई है तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। इससे क्या होगा, जब आपको कॉल आती है ना तो आप इस स्पीकर से जो साउंड आती है वो काफ़ी लाउड आती है, मतलब आप जो साउंड है वो काफ़ी अच्छे से सुन सकते हैं। ठीक है, अगले बंदे की बात आप बिल्कुल क्लियर सुन सकते हैं। आपने देखा होगा कि कई बुजुर्ग जो होते हैं ना, वो मतलब बात करते टाइम थोड़ा ऊंचा सुनते हैं, है ना, सुनते हैं, और आपको पता है कई बार स्पीकर ऑन करना पड़ता है, लेकिन उससे अच्छा है कि आप इस ऑप्शन को यहाँ से ऑन कर दो, तो जो आपकी ये साउंड है स्पीकर की सुनने की, ये भी यहाँ से बढ़ जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों ये थी कुछ एक ऐसी सेटिंग जिससे आप अपने दोनों स्पीकर की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा मैं आपको एक एप्लीकेशन यहाँ पे देने जा रहा हूँ जो कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, बहुत ही कम एमबी की एप्लीकेशन है, शायद 4 या 5 एमबी की रही होगी। तो वो ये है एप्लीकेशन सुपर वॉल्यूम बूस्ट। ठीक है, आपने यहाँ पे क्लिक किया, पहले इसको अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। ठीक है, अगर आपके पास वैसे मैं इसका लिंक आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। ठीक है, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे थोड़ी सी ऐड आ गई है, इसको हम बैक करेंगे।
तो ऐड रिमूव होने के बाद आप देख सकते हैं कुछ ऐसा से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग होती है 125% से होती है, ठीक है। आपने इसको 150 पे रखना है, ठीक है। इस सेटिंग्स ऑन करने के बाद जो आपके दोनों स्पीकर की साउंड है, ये सुनने वाला स्पीकर और ये गाने वाला स्पीकर जो आपका होता है वॉल्यूम वाला स्पीकर, ठीक है, इन दोनों की साउंड काफ़ी बढ़ जाएगी दोस्तों। आपने 150 पे ही रखना है, 175 पे और मैक्स पे नहीं रखना है, ठीक है। ये होती तो काफ़ी लाउड है, काफ़ी ज़्यादा इसकी साउंड बढ़ जाएगी दोस्तों। आप एक बार ट्राई करना, लेकिन इससे इफेक्ट ये पड़ेगा कि आपका स्पीकर, अगर आप लॉन्ग टाइम रन के लिए इसको मतलब यूज़ करेंगे ना इन सेटिंग को, तो आपका स्पीकर जो है वो फट जाएगा, मतलब उसकी साउंड में ऐसे मतलब खारिश जैसी आएगी, ठीक है। तो स्पीकर ख़राब होने के चांस रहते हैं। तो आपने इसको सिंपल 125 या 150 तक रखना है, मैक्सिमम आपने 150 तक ही रखना है, ठीक है। तो इसका मैं लिंक आपको नीचे दे दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों ये थी कुछ ऐसी सेटिंग जिससे आप अपने फ़ोन की जो साउंड है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, चाहे वो ऊपर वाले स्पीकर की हो या फिर नीचे वाले स्पीकर की हो। कम से कम 200 गुना आपकी साउंड रियल में बढ़ जाएगी। अगर आपको ये अच्छा लगता है मेरी वीडियो, इसकी सेटिंग में आपको लगता है कि नहीं ये बिल्कुल सच में काम करता है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा।